लिए अनहोनी मिले तो वहां पहुंच के उस अनहोनी को टक्कर देते हैं ये मालिक के प्यारे। होनी को तो मालिक ही रोक सकता है, पर अनहोनी को मालिक का बनाया ये पुतला इंसान भी काफी हद तक टाल सकता है। तो ये मन मिटते हैं मुरीद, एक तो सदगुरु की वर्दी, ऐसे सेवादार दूसरे भी कोई कम नहीं, वो दूसरे भी सेवा करते हैं। पर अगर हमसे पूछो, हम आपका तो नहीं कह सकते, हमारे तो दिल में यही होता है कि सदगुरु का नाम छाती पे और पीठ पे थपथपाई शक्तियां दे रहा हो